एlte शहद और अदरक का रस, आधा चम्मच शहद 1 चम्मच अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 बार लें। यह गले को शांत करता है और सूखी खांसी में आराम देता है। तुलसी का काढ़ा उबालकर काढ़ा बनाएं, आए तब दिन में पिए, बलगमी खांसी में असरदार है। हल्दी वाला दूध, गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर रात को सोने से पहले पिएं, गले की खराश और सूजन में राहत मिलती है। नमक वाले गुनगुने पानी से गरारे गिलास गुनगुना पानी, ईच 2 चम्मच नमक दिन में 2 गरारे करने से गले की सूजन और खांसी कम होती है। ओट भाप लेना, गर्म पानी में विक्स या अजवाइन डालकर भाप लें, यह साइनस और बलगम को साफ करता है। मुलेठी चबाएं या उसका काढ़ा बनाए, मुलेठी गले को कोट करती है और सूजन कम करती है।